अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद है आप खैरियत से होंगे। आज मैं आपको इस बाइक का साउंड टेस्ट कराऊंगा और उसके बाद दो तीन मॉडिफिकेशंस करानी हैं। ये जैसे कि सिलेंसर के ऊपर जो पतरी लगी होती है इस पर स्टिकर लगवाना है। और दूसरा ये है कि इसकी जो टैंकी है, टैंकी की ये वाली जो ऊपर वाली साइड है, यहाँ पे अक्सर निशान आ जाते हैं, तो इसमें भी एक स्टिकर लगवाना है जो मैं आपको दिखाऊंगा कौन सा स्टिकर अच्छा होता है। और तीसरा, इसके जो मडगार्ड में जो दुमची है, ये दुमची चेंज करानी है, इसको थोड़ा सा मॉडिफाई करना है। तो ये तीन चीज़ें मैं आपको दिखाऊंगा। फ़िलहाल मैं आपको बाइक का साउंड टेस्ट कराता हूँ 2021 का, कि किस तरह का इसका साउंड है। और कुछ लोग कहते हैं कि इसमें दो किस्म के बाइक आ रहे हैं, एक का साउंड कम है और एक का ज़्यादा है। तो आप चेक करें इसका साउंड कैसा है। चलें।